बिल्कुल वीर जी, ये तो संगरूर वाले घेरन गए वीर जी, संगरूर आना औखा हो जाएगा मित्रा। हुण पंजाब च वड़ के तो देखो पता तो लगेगा ना जी, हुण ये तो दिल्ली बह के मारी जांदे ने चौड़, चंडीगढ़ बह के चौड़ मारी जांदे ने, संगरूर आके तो देख मित्रा सारा संगरूर की रंगला पंजाब लोग आप ही बनाणगे। ये बंदे नूं साइड कीता जाएगा भाई, तनखा साढ़े ही डांगा मारनिया भरावा क्या फायदा जी फिर। इस करके बहुत निंदन योग है, सो बेअंत बुचर की रूह आ गई है वीर जी सिद्धी जी गल। पते बुलावे कलगीधर पातशाह पिता नूं पावे याद लोग ने यह गुलाम बहुत चिर नहीं हुण रहने वाले, यह याद हो के हटणगे ते आजादी लेके हटणगे ते हक सारिआं नूं दुआ के हटणगे। मैं भगवंत नूं कहना बाबा जी तुसीं इन्ना इह कैमिकल चलाया पुट्ठा सिद्धा हो ना जावे पंथ पातशाह गुरु गोबिंद सिंह जी नूं पावे श्री अकाल। गज गज कर निहंग सिंह फौजां भी अज बठिंडा पटियाला रोड के उपर पहुंच चुकी हैं जिथे धरना लगातार जारी है। गलबात करते हैं भाई सरबजीत होनी पहुंचे ने भाई, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। कोई दिक्कत नहीं आई भाई आने लगे भाई? फौजा नु का दिक्कत ने जी, है ना जी, फौजा जिधर नु मर्जी जान आप चढ़ती कला दे आए भाई, जिधर दिल करेगा चढ़ती कला जी जाइए भाई। असी निकले सी 11 बजे भाई, आप 1:30 बजे पहुंच गए इत्थे यार, कोई चढ़ती कला कोई दिक्कत नहीं आई। देखे वैसे माहौल, माहौल तो भी जी सारे पूरे वर्ल्ड नु पता है जी किदां दा चलदा पिया आ, लोकतंत्र तो पूरा घाण कर रहे ने भगवंत मान जी, और ये आवाज नहीं बुलंद करन दे रहे, पर नौजवानों का हड़ आया हो इत्थे हुण गल तो भाई या टांडे वाली रहू या भांडे वाली कम ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਜਾਊਗਾ। ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਨੌਜਵਾਨ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਗੁਰਸਿੱਖ, ਕਹਿੰਦੇ ਭੀਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਉੱਪਰ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਹੋਇਆ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਾਈ ਜੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਮਦਦ ਲਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਪੋਰਟ ਲਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਅਗਰ ਇਹੀ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਹੈ 50-50 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਲੈ ਕੇ ਲੱਖ-ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਲੈ ਕੇ ਤਨਖਾਹ ਸਾਡੇ ਹੀ ਡਾਂਗਾ ਮਾਰਨੀਆਂ ਤੇ ਭਰਾਵਾ ਕਿਆ ਫਾਇਦਾ ਜੀ ਫਿਰ? ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਨਿੰਦਨ ਯੋਗ ਹੈ, ਸੋ ਬੇਅੰਤ ਬੁੱਚੜ ਦੀ ਰੂਹ ਆ ਗਈ ਹੈ ਵੀਰ ਜੀ ਸਿੱਧੀ ਜੀ ਗੱਲ। ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਇਕੱਠ ਹੋਊਗਾ ਉਹਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ? ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਨੇ, ਪਰ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਾਹੌਲ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਇਕੱਠ। ਲੱਗਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੀ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਸਿਧਾਣਾ ਦੀ ਵੀ, ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ, ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ, ਲੱਖੇ ਬਾਈ ਹੋਰੀ ਜਿੱਦਾਂ ਕਰਨਗੇ ਕਹਿਣਗੇ ਆਪਾਂ ਤੇ ਫੌਜਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਰਾਂਗੇ ਜੀ। ਸੁਸ਼ਨ ਕੋਟ ਦੋਨੇ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ ਸੀ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਨਾਲ ਤੁਰੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਨਾਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ, ਨਾਲ ਤੁਰ ਕੇ ਚੱਲੋਗੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਜੋ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਹੋਊਗਾ ਜੀ? ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ, ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ, ਸਾਰੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਉਸ ਦਿਨ ਵੀ ਨਾਲ ਸੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਨਾਲ ਨੇ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਹੋਏਗੀ ਪੂਰੀ ਹਰ ਪੱਖ ਤੋਂ ਮੋਰਚੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਡਟੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮੋਰਚਾ ਲੱਗੂਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੂਗਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਗੱਲਬਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਅਸੀਂ ਕੌਮੀ ਇਨਸਾਫ਼ ਮੋਰਚੇ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਵੀਰ ਜੀ, 13 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੂੰ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਥੇਦਾਰ ਹਵਾਰਾ ਭਾਈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਭਾਨਾ ਸਿੱਧੂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਤੁਰੰਤ ਰਿਹਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਰੰਗਲਾ ਪੰਜਾਬ ਬਣਾ ਸਕੀਏ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੋ ਨਾਲ? ਬਸ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਇੱਥੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਰੋਕਿਆ ਤਾਂ ਬਥੇਰਾ ਸੀ, 2-3 ਨਾਕਿਆਂ 'ਤੇ, ਪਰ ਫੌਜਾਂ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਰੋਕਿਆ ਹੁਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੁਕਣਗੀਆਂ। ਜੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਫੌਜਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਭਾਣੇ 'ਚ ਹੈ, ਅਤੇ ਜੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਨੇ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਆਰਡਰ ਹੋ ਗਿਆ ਗਾਂਹ ਜਾਣਾ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਚਾਹੇ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਘੇਰਾ ਪਾ ਲੈਣ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੈਂ ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਸੰਗਰੂਰ ਵਿੱਚ। ਹਾਂਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਹੀ ਕਹਾਂਗਾ ਜੀ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਵੀਰ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤਿਆਰ ਪਰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਓ। ਆ ਜਿਹੜੇ ਨਾਈਆਂ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਉੱਧਰ ਅੱਧਰ ਪੁੱਠੇ ਸਿੱਧੇ, ਆ ਦੇਖੋ ਜੀ ਕਿੱਕਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਰੂਮਾਂ ਦਾ ਕੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਓ ਹੁਣ। ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਤਿਆਰ ਪਰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ, ਐਵੀਡੈਂਸ ਅਟੈਕ ਡਿਫੈਂਸ ਐਵੀਡੈਂਸ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈਗੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਅਫਸਰ ਚੈਲੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਅਫਸਰ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਡੰਡੇ ਵਾਲੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀ ਦੀ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਵੀ ਡੰਡਾ ਪਰੇਡ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਨਿੰਦਣ ਜੋ ਘਟਨਾ ਇੱਕਣਾ ਬਾਈ, ਡੰਡਾ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਕੋਦੇ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਇੱਦਾਂ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹੇ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਅਕਸ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹਦੀ ਡਿਊਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਬੜਾ ਭਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜੇ ਹੁਣ ਅੱਜ ਖਾਕੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਦਤਮੀਜੀ ਕਰੇਗੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਪਾ ਰਹੀ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਉਹ ਕੋਈ ਗੈਂਗ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਖਾਕੀ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੱਕ ਪਾੜੇ ਗਏ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਸਿਰ ਤੱਕ ਪਾੜੇ ਗਏ ਨੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁੰਡਾ ਗੈਂਗ ਆ, ਕੋਈ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਹੱਥ ਕਰਨੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਬਾਬੇ, ਅੰਦਰ ਵੀ ਕੁਛ
कुछ नहीं, बाहर भी कुछ नहीं, सारा एक ही खेल है, अंदर भी वही चीज है जो बाहर है। ता करके प्यारे डरो ना, जेड़ा जुड़ा जान तो कदे नहीं डरना, फौज ने सत बोलना हमेशा खालसे दे नाल खड़ना हैगा। ते बाकी रही गल हुण तुसीं आप सियाणे हो जाओ, क्योंकि अपने दादे परदादियां नूं बाबे नानक दी हल दी खेती नूं पछाणो भरावो। आपां बार बार तुहानूं कहिंदे आ, तुसीं ना जिहड़े सीरी हुंदे सीगे जां ला लै वी जे अपना बीजां बूजां दा सारा ध्यान उही खेड चलिया होया वी आपणीआं भड़ोलियां पर जिहड़ा आपणा खजाने हैगा उहनां नूं भर के रखो। ऐवें ना मतलब लोगां नाल लड़ी फड़ी जाओ, किदां पिंडां च गुरुद्वारे बणाई जांदे चार चार पंज पंज, आ कोई गल बणदी आ? गुरु घर इक होणा चाहीदा है, ते इक गुरु घर च ही सारे रल के अपना गफा पानी छको, अपना वरतारा चलाओ, अपना जो भी प्रोग्राम है वह कराया करो। तो बाकी मैं लखा सधाणा भाई अपना जो दूजा अपने की नाम है उन्होंने भाना साहब है, इन्हों आप कहे भाई इन्हों छो रिहा करो, इन्हों ऐदा तुम कि क्यों डके हैं? ये साड़ी ना आवाज़ में बुलंद होने तो ना रोक रहे हैं, ये रुकावटा पा रहे हैं भी इन्हें आवाज जी बुलंद ना हो जाए भी फिर पता नहीं असं इन्हें पर राज कर लाँगे। पर यह याद लोग ने यह गुलाम बहुत चिर नहीं हूँ रहने वाले, ये याद हो के हटन, तो आजादी लेके हटन, तो हक सारे दुआ के हटन। मैं भगवंत को कहना बाबा जी तुम इन्ना यह कैमिकल चलाया पुट्ठा सीधा होर ना बच्चों कोई स्कूलों के भी जाके ड्रामा जहा कर दो, तो बच्चों की मेन जिंदगी अपनी जड़ होंगी खालसो, पहला मेन चीज़ जड़ है, बच्चों की वधिया स्किल्स होनी चाहिए, वधिया ट्रेनिंग होनी चाहिए, बच्चों वधिया पोषण भर आहार होना चाहिए, खाण पीन बहुत कुछ होना चाहिए, तो खेडन कूदन भी वधिया है ना। इन्होंने तो ग्राउंडों के घा जगह उजाड़ता दिखाओ कितने वर्ल्ड कल खालसा अपनी फौज दिखाएगा, किदा दिखाएगा? ना तो सरकार अपने नाल है, जिड़ी भी सरकार बनती है होर ही कोई लैके लंघ दा, मुड़के पंजा तख्तों का अकाल तख्त का पैसा है वो साढ़े हाथ च नहीं खालसा दे आ रहा, जे कि अकाल तख्तों का पैसा साढ़े हथ जाता तो फिर भी अपने नागरिकों का विकास कर दी है बहुत ज्यादा। अजे पंजाब के पैसे की गल करते हैं, फिर डोनेशन की गल करते हैं, वर्ल्ड लेवल से अपना डोनेशन भी मिल सकती है जे आप पता करिए भी अपने कि देश जुड़े हुए हैं, ठीक है ना भरावो? हम बहरले की करते हैं सानू दसो तो सही भी भरावो थोड़ा कि ऐड चलती है भी जिदे जरिए आप एक हो सकी यही जी कि ऐड हैगी है ना भरावो? आप बार बार कहे भी एक हो जाओ और अपना जो आजादी है हम लैके हटवा अपना जो व्यापारी बपूरी है जो अडानी बानी है अपना कुछ नहीं बिगाड़ सकते, खालसे का चढ़ती तो लगे शिवजी तक राज है अपना देख लियो, तो बाद में थोड़े हाथ से सारा जो भी है टोटल प्रतख दर्शन हो गए खालसा जी थानू अपने राज दे। बाकी दिखन भी लग जाने कई गल्ला दही जो दिखन लग जाए, कई अनुभव होंगे कई नहीं होंगे, जिन्होंने अनुभव होने लग गई उन्होंने लग जाता यार रूल चल गया है, रूल मेन चीज़ है, डिवाइड एंड रूल खत्म है। मैं साफ कहना डिवाइड एंड रूल के ना पिछे लगे हो, अपना मत के नाल चंगे बंदे की परख करो, अपने गुडमैन पिंडा चुनो है ना, तुम मूर्ख बंदा चुन लिया उही थानू पांच साल पिछे गेर दिंदा, सारा पैसा थोड़ा खराब करवा दिंदा है ना। आही काम सरकार का होंगे जे आप मुख्यमंत्री को किसी बना वो भी इदा ही करता, थोड़ा पांच साल क्या पचास साल पिछे पा दिंदा, तो समय दे हानि बनी है। श्री अकाल श्री अकाल। सरबजीत भाई एक सवाल, एक सवाल है भी इस धरती तो भगवंत मान साहब ने बल्कि उन्होंने चोन प्रचार उन्होंने करियर स्टार्ट होंगे किमें देखते हो भी यही धरती है जी अज उन्होंने सीएम के अहदे तक पहुँचाया जिन? बिल्कुल भीर जी, ये तो संगरूर वाले घेरन गए भीर जी, संगरूर आना औखा हो जाएगा मित्रा, हुण पंजाब च वड़ के तो देखो पता तो लगेगा ना जी, हुण इहदे दिल्ली बह के मारी जांदे ने चौड़, चंडीगढ़ बह के चौड़ मारी जांदे ने, संगरूर आके तो देख मित्रा सारा संगरूर की सारा मालवा तेरा स्वागत करने लई बैठा है, आओ तो सही भाई जी फिर पता लगेगा। सो इस करके भगवंत मान लोगों ने खारज करता है, यदा हुण निकलना इत्थे वरतना पंजाब दा रंगला पंजाब लोग आप ही बनाणगे, ये बंदे नूं सैड कीता जाएगा भाई। जो तो कहिंदे वी पंजाब दी असीं तरक्की दी गल करांगे वी जो बाहरों जिहड़े अंग्रेज ने पंजाब दे विच आउणगे वी खुशहाली होवेगी पंजाब विच जी? तुहानूं लगदा बाहरों इत्थे गोरे आके काम कर लैणगे ते जिहड़े इत्थे पंजाबी बैठे ने ओह कित्थे जाणगे? तकरीबन तकरीबन 5-6 लाख अपना नौजवान बेरोजगार बैठा उरे, मारदा तूं बोर्ड ते ला ला के 23,000 नौकरियां देतियां फलाणियां देतियां, बाकी कित्थे जाण? बाकी लाहौर चल जी असी। इस करके ये बंदे को सिस्टम ही नहीं संभालिया जा रहा वीर जी, ये तजर्बा नहीं है, गल ये है जेड़े 92 के 92 सारे अनपढ़ सारे नखेद बंदे ला दिते, अज कित्थे ने? कैबिनेट नहीं लभदे पे इन्हां दे कित्थे ने? इस करके खेरू खेरू हो गई सरकार, मैनू नहीं लगता इन्हां दे 5 साल भी टपदे ने। तो इस करके भाना सिद्धू नूं ते भाई बिना शर्त रिहा करना ही पेगा। भरावा है नौजवान है ने, ठीक है ना, इन्हों ना ला लेगा चंगी गल है, तेन ही चढ़ाया से भड़का के मरणगे कि चक्कर जहा कह तू, ठीक है ना, हूँ भड़का दिता ही है, वैसे तो भड़का दिता ही है। इस करके जो माड़ा मोटा तजर्बा हैगा मैं तो यही कहंगा जे भगवंत मान केजरीवाल जो माड़ा मोटा तजर्बा भी हैगा मित्रा इनू कल ही छड़ दे, चंगे रह जाओगे बिना शर्त चंगे रह जाओगे, ये ना हो सरकार टुटती हो। लखा सुधाणा पहला बोलते नजर आए ने भी लगता सरकार
उन्होंने कहा भी भन सिद्धू नहीं रहा करती असं मोर्चा नहीं चुका। बिल्कुल बिल्कुल वीर जी, ये तो करू बंदे ने, करन वाले ने, कुछ करके दिखाने वाले बंदे ने, जे इत्थे आ गए ने तो कुछ करके ही दिखाएंगे हुण कर्तव्य अपने। ठीक है, हुण आ गए हैं सड़क ते, हुण ते कर्तव्य ही दिखाना कोई ना कोई, ठीक है, जद तक बंदे नहीं चढ़ता जी। इस करके इन्होंने लखे सिधाने बाई ने कहा शाम तक कॉल दी जाएगी, इधर नू आना कि उधर नू आना वा, जिधर नू बाई कहेगा नाल खड़े हैं बाई। ठीक है जी, धन्यवाद, वाहेगुरु जी का खालसा।